अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हमारा सफ़र पाकिस्तान के सूबा पंजाब की तरफ है, जो एक नहायत ही तारीख़ी हैसियत का हामिल सूबा है। इसमें कई एक तारीख़ी मकामात, मीनार पाकिस्तान, पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर और इसके अलावा लाहौर में ही शाही किला और एक तारीख़ी जो मंज़र पेश करता है ख़ास तौर बादशाही मस्जिद सबसे ज़्यादा नुमायाँ और काफ़ी सारे नमाजी इस मस्जिद के अंदर नमाज़ पढ़ सकते हैं। पाकिस्तान के पंजाब के अंदर मुख्तलिफ़ खेलों में कबड्डी को नुमायाँ मकाम हासिल है। इसके अलावा और भी खेलें खेली जाती हैं और पंजाब की कढ़ाई सिलाई ख़ास तौर पे ज़्यादा मशहूर है। और उसके अलावा ज़राअत के शोबा में पंजाब का नंबर जो है वो सबसे आगे है। और रिवायती जैसा कि औरतों का तनूर के ऊपर रोटी बनाना और इसके अलावा मुख्तलिफ़ ज़राअत काश्तकारी वगैरह के तरीक़ा हाय जो सरअंजाम दिए जाते हैं। और पंजाब के अंदर खेली जाने वाली बच्चों की खेलें जिसमें गुल्ली डंडा और किकली, शटापू और इसके अलावा भी खेलें खेली जाती हैं, जैसा कि छोटे बच्चे ख़ास तौर पे ये शीशे की गोलियों से खेलते हैं, निशाने बांधते हैं। शीदी का भी आम रिवाज जो है वो पंजाब के अंदर पाया जाता है। सिंध की तरफ बढ़ते हैं तो सिंध की अगर हम देखें तो थर के इलाके में पानी की कमी है, जहाँ पर औरतें काफ़ी दूर दूर से अपने मटके उठा कर जाती हैं और वहाँ से पानी भर के ले आती हैं। खुशकीला और नाआबादी इसमें ज़्यादा है इतनी। और उसके अलावा उनके रहन सहन के अंदाज़, मुख्तलिफ़ उनके रसूमात जो हैं। उसके अलावा सिंध के अंदर बबाए कौम का मज़ार जो कराची के अंदर वाक़या है। उसके अलावा यूनिवर्सिटीज़ वगैरह जो जामशोरो यूनिवर्सिटी है। और इसके अलावा सिंध में ही कराची के मकाम पर पाकिस्तान का जो है वो नेवी का बहुत बड़ा सेंटर है, और जहाँ पर कोस्ट गार्ड और दीगर अफवाज पाई जाती हैं। और सेवन शरीफ का मज़ार भी सिंध के अंदर ही है। आगे चलते हैं बलूचिस्तान की तरफ। तो बलूचिस्तान पाकिस्तान का रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है, और यहाँ पर मुख्तलिफ़ तारीख़ी मकामात, मुख्तलिफ़ किस्म के उनके रसूमात, जिसमें उनके कढ़ाई किए हुए और उनके ऊपर बटन और कशीदा कारी की हुई जो ड्रेसेस हैं। और यहाँ पर लीवीज़ यानी पाकिस्तान लीवीज़ फोर्स जो बॉर्डर पर अपनी फ़राइज़ सरअंजाम देते हैं। इसके अलावा खेलें भी मुख्तलिफ़ किस्म की, और लूडी वगैरह या इस तरह के जो खेल पंजाब में इसी तरह बलूचिस्तान में भी हैं। और बलूचिस्तान के लोग बहुत ज़्यादा मेहनती और जफाकश हैं। और पाकिस्तान का बॉर्डर जो ईरान के साथ है तफ्तान, वो भी इसी सूबे के हिस्से में आता है, यानी पाकिस्तान और ईरान के साथ। इसके अलावा यहाँ पर काफ़ी कानूनी और आजकल तालीम का मेयार भी जो है वो काफ़ी बेहतर हो चुका है। तो बलूचिस्तान से अगला नंबर है हमारा खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान का। तो यहाँ पर सरसब्ज़ पहाड़ और उनके ऊपर बाज़ तो बहुत ज़्यादा बर्फ़ से ढके हुए पहाड़ भी मौजूद हैं। इसके अलावा यहाँ पर बच्चों की मुख्तलिफ़ खेलें जो वो खेलते हैं वो भी काबिल दीद हैं। और यहाँ का जो लिबास है ख़ास तौर पे काला लिबास और उसके ऊपर कशीदा कारी की हुई बहुत पसंद की जाती है। तो कश्मीर जन्नत नज़ीर हमारा सबसे प्यारा हिस्सा कश्मीर जो है, यहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म की सरसब्ज़ वादियाँ जिनको देखने से बिल्कुल जन्नत का गुमा होता है। और दुनिया के बहुत बड़े बड़े हसीन मनाज़र जो हैं वो कश्मीर बेनज़ीर के अंदर पाए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ का सॉन्ग, यहाँ की रिवायात और यहाँ के जो है सफ़र ख़ास तौर पे बाहर से आए हुए विज़िटर के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है वो देखने के काबिल है। हाँ, कश्मीर के हालात जिसमें मकबूजा कश्मीर के अंदर और आज़ाद कश्मीर के अंदर भी हिंदुस्तान ने नाजायज़ कब्ज़ा किया हुआ है। तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करना है और शेयर भी।